एक और ब्लॉग में आपका स्वागत है। सो आज हम जा रहे हैं डे एक्सपीडिशन के लिए। तो आज हमारे साथ सारे फोर्सेस वाले हैं और हम 3 गाइड और एक सेफ्टी कयाक में हरीश भंडारी। तो अभी हम अपने बेस से निकल चुके हैं आगे। तो अभी आपको आगे का नज़ारा दिखाता हूँ मैं बाहर का पूरा। और ये संदीप समझाने के बाद अगर नहीं समझेगा ना। अभी हम जा रहे हैं इन घने जंगलों के बीच से। वैसे पेड़ यहाँ पे बहुत ही कम दिखाई देते हैं। ऊपर हमने 3 रास्ते रखे हैं। अभी हमें जाना है यहाँ से 19 किलोमीटर आगे aghym सामने पे लिखा हुआ है। आज किसी ने साइड कर दिया पूरा रोड एकदम खराब है, एकदम पूरा डैमेज और सिंगल रोड है। जब दूसरी गाड़ी आती है क्रॉस तो उस गाड़ी साइड में करना पड़ता है। लेक देखा मस्त था मतलब ये यार इधर ये फाइनली अभी हम aghym पहुंच चुके हैं और ऐसे हम स्टार्ट करेंगे राफ्टिंग। के सामने ब्रिज है और यहीं से स्टार्ट करेंगे। आज सारे फोर्सेस वाले इनके कैंप पे आज इनको हम राफ्टिंग करवाएंगे। तो अभी हम अपना सेटअप लगा रहे हैं यहाँ पे, जैकेट हेलमेट सारे वगैरह और ये राफ्ट। और कुछ देर बाद हम यहाँ से स्टार्ट करने वाले हैं राफ्टिंग। अभी मैं गोप्रो से शूट कर रहा हूँ। यहाँ पे हमने अभी सेटअप लगाया है हमारी राफ्ट पे, यहाँ पे रिवर साइड में है। अभी हम वेट कर रहे हैं जो आने वाली राफ्टिंग के लिए। और हमारी जैकेट हेलमेट्स सारे यहाँ पे रखे हमने। और इस जगह का नाम है aghym। यहाँ से जो हमारा बेस है 26 किलोमीटर डाउन पे है। तो सामने पे दिख रहा है आपको पहाड़ों पे बर्फ़ गिरी हुई है। और यहाँ से हम लोग स्टार्ट करेंगे। चलो आगे दिखाएंगे आपको। This is a called raft. That is the front side, back side, right side and left side. जो हमारी पास दूसरी बोट है ये सेफ्टी बोट है, उसमें टोटली 9 चेम्बर होता है। 4 साइड चेम्बर, 4 क्रॉस ट्यूब होते हैं उसमें, and then 1 फ्लोर होता है। ये सेफ्टी बोट है। ओके अभी तो स्टॉप। सब लोग 3 टाइम पैडल चीयर्स करेंगे। ओके से लाउडली हिप हिप। हाउस द जज, हाउस द जज, हिप हिप। Okay, stop guys, stop.
अर्श बिग बिग बू हमसे बिग बिग बू चिल्ला दे चिल्ला दे आगे पैर अंदर Move forward, continue. Stop. Okay, say loudly hip hop. How's the jazz? Move forward. Again forward, yes. Stop. Okay, look at the camera. Say hi. Hip hop. How's the jazz? आप जो गुड बोलते हैं हाय आपके Stop. Again forward, guys. Move fast. Move fast. Again forward. Again fast. More fast. Stop. Okay, thank you guys for good paddling. Thank you. Very good. सब लोग कैमरा में देखना. Say hi. Hip hop. How's the jazz? Okay, thank you guys. Thank you very much. But was the team good, no? Yes, sir. Team was good. Jazz! How's the jazz? Bharat Mata ki! So finally rafting finish. Day expedition finish हो चुका है और बोटें यहाँ पे हमने साइड पे लगा लिया. So चलो बाय बाय, मिलेंगे नेक्स्ट ब्लॉग में. तब तक के लिए धन्यवाद.